हेलो गाइज, व्हाट इज वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं चैनल आपका अर्जुन और मैं हूं आपका अर्जुन। आई होप यू ऑल आर एक्सट्रीमली वेल एंड फाइन। और ये लो मिल लो मम्मी से। हाय गाइस। मम्मी बना रही है सुबह सुबह चीले। और अभी क्या टाइम हो रहा होगा? टाइम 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 हो रहा 12 बजने वाले हैं। अब तक मैं नहाया नहीं। नाइस, फटाफट खाना वाना खाता हूँ, उसके बाद नहाता हूँ। इस बार तो हमारा काम सारा ही लेट हो गया। कपड़े पड़े धोने के लिए, नाश्ता नहीं हुआ। मेरे को भी भूख लग रही है, मुझे भी नाश्ता। चलो जल्दी बनाओ। और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि 2 दिन से वीडियो क्यों नहीं आई। गाइस कॉम्बिनेशन देख लो ब्रेकफास्ट का। बीन्स, रोटी, चीला और साथ में सॉस। नाइस। सो गाइस नहा के मैं आ चुका हूँ और अभी 3 बज रहे हैं और अब तक लंच नहीं करा किसी ने। एक बार मम्मी से पूछते हैं कि आज लंच इतना लेट क्यों। हेलो मैडम, आज इतनी लेट लंच क्यों बनाया आपने? मैं बताऊं क्यों बनाया? क्योंकि देखो 24 घंटे तो मम्मी के फोन में ये चलता रहता है। सूट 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 यही चलते रहता है 24 घंटे। और बनाया क्या खाने में? कढ़ी, है ना? तो कढ़ी भी तो देखी है मैंने। हाँ तो उसके लिए भी बनाती हूँ स्पेशली खाना, और मेरे को बोलते तेरे लिए स्पेशली बनाती हूँ। चलो गाइस फटाफट लंच करता हूँ मैं, उसके बाद आपसे मिलता हूँ क्योंकि मेरे को बहुत सारी बातें करनी है आप लोगों से। तो मिलता हूँ मैं आपसे थोड़ी देर में। तो मैं थोड़ी लेके घूम रहा हूँ आपका सामान। मुझे नहीं पता, मेरे को चाहिए वो। गाइस देखो मेरी मम्मी ने मिठाई बनाई थी घर पे। कौन सी मिठाई है? मतलब मैंने खाई नहीं अब तक क्योंकि देखो शक्ल देखो इसकी। डोडा बर्फी। अच्छा डोडा बर्फी, ये तो मेरे को वैसे ही नहीं पसंद। खा रहा है ऊपर से। खा नहीं रहा मैं, तब से मैंने खाई नहीं है। अभी बार ट्राई कर रहा हूँ ये, क्योंकि लास्ट पीस बचा है। मैंने कहा खत्म हो जाए इससे पहले एक बार ट्राई कर लेते हैं। तो एक बार ट्राई करके बताता हूँ कैसी है। लास्ट पीस था ये, सारी आपने खाई है। अच्छी लग रही है, अच्छी है गाइस। और एक बार पता है मेरी मम्मी ने ऐसी मिठाई बना दी थी, पता नहीं कोकोनट की बर्फी, कि वो पूरी मिठाई मम्मी ने अकेले खाई, किसी ने नहीं खाई। कभी कभार कुछ ऐसा बना देती है कि अकेली ही खाती है सारा, क्योंकि बहुत अच्छा मम्मी को ही लगता है, फिर वो हमें नहीं लगता। तो इसलिए मैंने कहा था आराम से खाऊंगा, लास्ट का पीस है तो खा लेता हूँ। सारी खा गया, लास्ट का पीस है। यही खाई है। क्यों रात को नहीं खाई थी? रात को ही बात को याद ही नहीं रात का मेरे को कुछ। अभी आपसे मेरे को बात करनी है थोड़ी कि 2 दिन से मैंने व्लॉग क्यों नहीं डाले। गाइस अभी मैं आपको बाहर का मौसम दिखाता हूँ। एक तो मेरी मम्मी स्कूटी पे ही पायदान रख देती हैं सारे। नाइस, ये देखो बाहर का मौसम कितना अच्छा हो रखा है। गाइस बाहर का मौसम तो अच्छा है, बट मेरा खुद के हालात बहुत ख़राब हो रखे हैं। वो इसलिए कि यार बता दूँ क्या तुम्हें? चलो यार 2 दिन से मैंने व्लॉग नहीं डाला, उसका मेन रीज़न ये है कि भाइयों और बहनों मेरा नया वाला गोप्रो भी ख़राब हो गया। जो रिप्लेसमेंट में मेरे को मिला था गोप्रो हीरो 8 ब्लैक का, वो भी ख़राब हो गया। गाइस पता नहीं अपने आप उसको क्या हुआ, ना वो टर्न ऑन हो रहा था ना वो चार्ज हो रहा था, बल्कि उसको लिए हुए मेरे को कम से कम नहीं तो 15 से 20 दिन हुए होंगे। और नाइस, अब मैं क्या बोलूँ यार, मेरी किस्मत में तो ऐसे ही लिखा है। मम्मी कुछ कहना चाहोगे आप? अबे माइक का मेरी टांगों में घुस गया। हाँ कुछ कहना चाहोगे? मेरा गोप्रो ख़राब हो गया। इस साल तो 10 गोप्रो निकलवाऊंगा मैं गोप्रो वालों से। मम्मी मौसम बहुत अच्छा हो रखा है और आपने चावल और दाल बनाई थी, मेरे को इतना मज़ा आया नहीं, तो कुछ बना दो यार बढ़िया सा पास्ता वगैरह। गाइस मेरी मम्मी ना यार वाइट सॉस पास्ता बनाती है, बहुत ही बढ़िया। किस दिन मीटअप रखूंगा घर पे, आ जाना कम से कम नहीं तो 100-200 लोग। तुम्हारे लिए मैं वाइट सॉस पास्ता का भंडारा करवाऊंगा। नाइस, बना रहे हो? है सामान पड़ा? कुछ भी नहीं पड़ा। गाइस अब तो नहीं बनेगा फिर। क्या लाना है? बाकी सब घर से ही बना लोगे? चलो गाइस आज आपको दिखाता हूँ मैं कि व्हाइट सॉस पास्ता कैसे बनता है। ये सब मैं सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ कि मेरा दिल को थोड़ा दिलासा मिल रहा है। नया गोप्रो मैंने अपना ख़राब कर लिया। गोप्रो 10 ब्लैक इतना बढ़िया था यार, मतलब मैंने 5 ब्लैक बहुत चलाया, और जब मैंने 10 चलाया ना वो भी बिल्कुल वैसे। अरे 9 ब्लैक था मेरे पे, क्या बोल रहा हूँ यार कन्फ्यूज़न में। गाइस मेरे को बहुत बुरा लग रहा है। गाइस ये पास्ता वास्ता तो मैं सिर्फ एक वो है कि चलो बन रहा है, अपने मन को खुश करने के लिए बनवा रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले मैं गोप्रो 5 ब्लैक चलाता था। गोप्रो 9 ब्लैक मेरे को बिल्कुल वैसा ही लगा, वैसा मतलब सॉफ्टवेयर के हिसाब से। वो ना हैंग होता था ना कुछ होता था, और एकदम बढ़िया चलता था यार। और मेरे को अंदर से लग भी रहा था कि एक तगड़ा कैमरा मिल गया मेरे को 8 ब्लैक की रिप्लेसमेंट में। बट क्या बोलूँ, संडे को मैं है मम्मी कह रही है मेरी खुद की नज़र लग गई। नाइस, मतलब क्या बोलूँ यार, कुछ बोल नहीं सकता मैं। संडे को अच्छा भला क्रिकेट खेलने गया था मैं, वहाँ से घर आया, उसके बाद से वो चलना ही बंद हो गया, मतलब डेड। ना वो चार्ज हो रहा है
ना वो ऑन हो रहा है, और अगर उसकी बैटरी निकालो उसको चार्जिंग पे भी लगाओ ना, अगर आप गोप्रो में ऐसा कुछ करो तो गोप्रो ऑन हो जाता है, उसमें लिखा आता है कि नो बैटरी, मतलब बैटरी डिटेक्ट नहीं हुई, तो उसके हिसाब से लिखा आता है नो बैटरी डिटेक्टेड, बट वैसे ऑन हो जाता है, लेकिन वो वैसे भी नहीं ऑन हो रहा। नाइस। मम्मी मेरे से मजे ले रही है। कोई भी चीज का श्री गणेश करो अच्छी तरह। यार लगता है मैं ना कुछ ज़्यादा ही खुश हो जाता हूँ चीज़ों को लेके, और बहुत लोगों पे गा देता हूँ, क्योंकि ये वाला गोप्रो जब मेरे साथ हुआ था ना, जैसे तुम्हें पता है मैंने 23K का लिया था ये, और रिप्लेसमेंट में को 36 वाला गोप्रो 9 ब्लैक मिल गया, तो मैंने कम से कम नहीं तो इतने बंदों को ये बात बता दी थी कि मेरे साथ ऐसा हो गया, मेरे साथ वैसा हो गया, किस्मत बहुत अच्छी है, किस्मत हो गई अब खराब, अब देख लो मेरी किस्मत कैसी है। चलो क्या कुछ लाना है मार्केट से, क्या चलो पास्ता लेकर आते हैं, और गोप्रो तो है नहीं, तो मैंने ना थोड़ा जुगाड़ करा है, कुछ सोचा है, एक बार मोटो व्लॉग तो नहीं, कुछ अपने स्कूटी पे फ़ोन अटका के माइक वाइक लगा के व्लॉग करके देखते हैं एक बार, मतलब कुछ सोचा है मेरे दिमाग में है, वो अभी आपको इम्प्लीमेंट करूँगा ना, आप समझ जाओगे। अबे कैमरा कितना गंदा हो रहा है मेरा बैक। नाइस। और हाल फिलहाल फ़ोन से व्लॉग बनाने पड़ रहे हैं मेरे को। नाइस गाइस, मैं सोच रहा हूँ इस पे ना फ़ोन लैंडस्केप पे लगा दूँ, और फ्रंट कैमरा ऑन करके मैंने फ़ोन में माइक तो लगा ही रखा है, देखो इधर माइक दिख रहा होगा आपको, फिर एक बार एक वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, देखते हैं ऑडियो कैसी आएगी और वीडियो, तो फटाफट करता हूँ एक बार। गाइस हो तो रही है वीडियो रिकॉर्ड, बट वही है ना कि इसमें वाइड एंगल नहीं है फ्रंट कैमरे में मेरे, थोड़ा आगे तो एक राउंड मार कर आते हैं, लेकिन मेरे को पता है जैसे ही मैंने अपनी स्कूटी ऑन कर दी ना तो एग्जॉस्ट का साउंड ज़्यादा आएगा, एंगल से आ नहीं रहा गाइस, यार एंगल बढ़िया नहीं आ रहा, वरना हैकिंग तो मैंने बहुत कर ली थी ऐसे कैमरा एंगल सेट करने के लिए, मतलब बहुत पीछे होकर बैठना पड़ रहा है मेरे को, और डर भी लग रहा था फ़ोन ना गिर जाए। A few moments later. अबे मेरे कानों में एयरपोर्ट्स लगे हुए, मैं कितने स्कूटी चला रहा हूँ अभी उड़ जाते हैं, मेरे को पता भी नहीं चलता। नाइस, आ गया मैं वापस घर एक राउंड मार के, बट यार ये चीज़ इतनी सेफ है नहीं फ़ोन से मोटो व्लॉगिंग, और ये तो मोटो व्लॉगिंग भी नहीं थी, बस कैमरा एंगल सेट कर रहा था मैं एकदम ऐसी। अभी पता है मम्मी मैंने क्या करा, ये फ़ोन जो मोबाइल होल्डर नहीं है उसमें लगा के थोड़ा उसको लैंडस्केप कर दिया, सीधा रखता हूँ ना मैं फ़ोन, थोड़ा ऐसे टेढ़ा करके कि वीडियो रिकॉर्ड होती रहे, ऐसे ही थोड़ा मतलब ट्राई कर रहा था कि अगर फ़ोन ऐसे रखूँगा तो एक एंगल अच्छा आएगा कि नहीं आएगा। और मैं ये भूल ही गया कि मेरे एयरपोर्ट्स लगा रखे और मैं स्कूटी चला जा रहा हूँ, एकदम मेरे को लगे यार कान में आवाज़ कम आ रही है, क्या हो गया मेरे कानों को, फिर देखा एयरपोर्ट्स लगे हुए, ये उड़ जाते पता भी नहीं चलता मेरे को। तो गाइज अभी मैं मार्केट गया था, पास्ता तो लिया, लेकिन मम्मी बना ही नहीं रही पता नहीं क्यों, और पापा से मिल लो, पापा देखो फुल फौजी लग रहे हैं आज, ब्लैक कमांडो, खड़े होके दिखाओ ब्लैक कमांडो। नाइस, क्या बोलना चाहोगे, मेरा गोप्रो खराब हो गया? वो तेरी गलती से हुआ है। मेरी क्या गलती से हुआ है? ये सोफे पे गोप्रो रखने की जगह है, तो वो क्या हो गया? कोई भी अनजाने में बैठ सकता है उसमें, जैसे मैं बैठ गया समझ गया? अरे बाबा ऐसा होता थोड़ी है। ऐसा क्यों नहीं है, जो चीज़ जहाँ रखी जाती है अपने चीज़ों की एक प्रॉपर जगह बना हर चीज़ की, ये थोड़ा ना जो मर्जी जहाँ मर्जी उठाई चीज़ सोफे पे रखी, कोई भी अनजाने में बैठ जाएगा, तो लापरवाही से हो गया। सोफे आप अभी क्या कर रहे हो? सोफे पे बैठे हो ना, जो सोफा होता है बैठने के लिए, सामान रखने के लिए थोड़ा ना। चलो तो मेरे को किस्मत से बढ़िया मिल गया था, बट गाइस पता है क्या है, किस्मत से कुछ भी नहीं मिलता। जितना पापा बोल रहे हैं ना कि सोफे के ऊपर नहीं रखता, कोई बैठ जाएगा उसके ऊपर, मेरे को लग रहा पापा ही बैठ गए होंगे उसके ऊपर, तभी नहीं चल रहा हो। ऐसा कुछ हुआ था क्या? मुझे नहीं पता कि कोई ना कोई कुछ ना कुछ हुआ होगा, पता नहीं, अपने आप ही चल नहीं रहा। मेरे को ये मत कहा अगर किस्मत से कुछ भी नहीं मिलता, पर वो तो लग बाय चांस मिल गया ना मेरे को थोड़ा सा। किस्मत भी उसी का साथ देती है जो कर्म करता है, ठीक है नहीं, उसका किस्मत साथ देती है, तभी मेरा दे गई। अरे मम्मी अभी लगा दूंगा झाड़ू, पहले पास्ता बना दो। देख लो यार मेरी मम्मी काम इतना बता देती है, एक काम करती नहीं 10 काम मेरे को बता देती है। शट अप। और गाइस ये वाला माइक पता नहीं कौन सा यूज़ कर रहा हूँ मैं, मेरी ड्रॉअर में पड़ा हुआ था और मैंने लगाया, बहुत अच्छी ऑडियो क्लैरिटी है। और ये इसकी तो यार मतलब इससे पहले मैं जो गोप्रो में लगाता था यही लगाऊंगा यार, ये तो ज़्यादा बेटर लग रहा है मेरे को। पास्ता लाया था मैं। तो गाइज वेलकम टू चैनल मम्मी दी रसोई। आज हमारी मम्मी बना रही है पास्ता वाइट सॉस वाला। कितना टाइम लगेगा मैडम? 5 मिनट उबलने की देर है बस इसको। अच्छा, जैसे आपका खून उबाल देता हूँ मैं फरमाइशें कर करके। और दुखी करता है। अभी ये चिकन सूप बना लो। चिकन सूप बनाओ। मेरे लिए ना बना लो।
गाइस ये देख लो, थोड़ी सी फरमाइशें क्या रख दो घर में। ये देखो 1 2 3 तीन दुश्मन घूमते हैं मेरे। क्या क्या डाला है बताओ फटाफट, मैं तो अंधा हूँ। ऑयल और सॉल्ट डाल दिया। कितना सॉल्ट डाला? चलिए आंखों में भी डाल दूं। लाल मिर्च डालो दबा के, मिर्च डालो दबा के। किसमें? दोबारा से मांगे ही ना। पास्ता में मिर्च दबा के डालो, दबा के। वही तो पास्ता के नाम से किसको मिर्च लगे। आप लोग हमेशा मेरे को पीटने के मूड में क्यों रहते हो? क्योंकि हमारा मन करता है तेरे को एक बार अच्छी तरह तेरी पिटाई कर। घर वाले बाहर वाले सब यही सोचते हैं, पीट दे इस बंदे को। पिटेगा तो तू मेरे हाथ से बहुत बुरी तरह। किस दिन पिटेगा? आई डोंट 31 फरवरी उस दिन पीट लेना जितना पीटना है, ठीक है? ये क्या बना दिया? ये क्या बना दिया? मैंगो शेक दिखा लो। इतना भी नहीं गर्म हुआ वो अभी, इतना भी नहीं गर्म। मैंगो शेक लग रहा है तो नाइस। ये मस्टर्ड ऑयल है जो सेहत के लिए अच्छा होता है। इसमें कोई भी केमिकल सेहत के लिए तो पास्ता ही अच्छा नहीं है। ये तो तुम भी समझो ना। कोई बात नहीं मम्मी, कभी कभी अब ऑडियंस चाहती है व्हाइट सॉस पास्ता खाना, देखना मेरी मम्मी की स्पेशल पावर्स की। आप इतने अच्छे कुक को फटाफट बनाओ। इसके बाद क्या करना है फटाफट दस दो। लहसुन छीलती हूँ, थोड़ा लहसुन का फ्लेवर आना चाहिए। और यहाँ पे मम्मी गार्लिक छिलते हुए। ऐसे तेरी ना उंगलियां भी छीलना चाहती है। छीलूं ऐसे छील के खून निकालूं। दिल्ली पुलिस अगर आप ये व्लॉग देख रहे हो तो प्रोटेक्शन चाहिए इन्फ्लुएंसर को, आपके अर्जुन को। गर्मी में काम करवाता है। सभी करते हैं मम्मी, मैं भी तो खड़ा हूँ ना। मतलब बगलेगा तो करने के लिए बनाओ, मैं आ रहा हूँ अभी 2 मिनट। गाइस लोग क्राइम व्राइम करके तिहाड़ जेल चले जाते हैं, मेरा घर ही तिहाड़ जेल जैसा है। ये देखो तिहाड़ जेल की कुक। हिटलर पता नहीं कब खाने में जहर मिल जाए मेरे को। जल्दी बनाओ। मेरे यहाँ खड़े रहने से जल्दी नहीं बनेगा, वहाँ बैठ जा साइड में, जब बनेगा मिल जाएगा तेरे को। अरे तो भाई खाया ना अभी, इधर लग कपड़ा तपड़ी क्यों मचा रहा है? तो खाना तो 2 मिनट में पच जाता है मेरा। बेवकूफ वाली हरकतें देख रहे हो? You just 1 feet behind me, okay? वहां से बोलो। मेरा चपेट मार वो, मम्मी जल्दी बनाओ, मम्मी जल्दी बनाओ। ओए बहुत बहुत याद कर लिया करो, बहुत याद। वहाँ बैठा कर कोने पे साइड पे, कोई भी डिमांड हो, कोई भी खाना हो, वहाँ बैठ के मांगो। यहाँ किचन में आने की कोई जरूरत ठीक है ठीक है, ठीक है नहीं है? ओके मेरे दोस्त, ठीक है ना? ओके हाथ तो मिला लो, डील कर रहे हैं ना। जल्दी। और ऐसे तो मेरे को कूटने का मन करता होगा आपका। गाइस मैं इतना पागल पता है क्यों हो रहा हूँ, क्योंकि मम्मी मेरा व्हाइट सॉस पास्ता बहुत ही अच्छा बनाती है, मतलब मैं फैन रहता हूँ खा के। आप खाओगे? खाऊंगा। ओह कह रहे खाऊंगा, आज से पहले कभी नहीं कहा, मैंने खाऊंगा। नाइस, खाओ खाओ, मैं तो चाहता हूँ रोज ही बन जाए। A few moments later. बोलो बन गया पास्ता? प्रॉपर रेडी हो गया क्या? गाइस मैं तो सो गया था थोड़ी देर, टाइम ज़्यादा ही लगा दिया मम्मी ने। चाय भी बना रहे हो? पागल हो रहा है, सॉस नहीं बनानी क्या? अच्छा व्हाइट सॉस बनाते हैं तो उसमें दूध डलता है? तो दूसरी व्हाइट सॉस करेगी। अच्छा जी, ऐसे बनती थी क्या? मेरे को तो आज पता चला। ये फिर से डाल दिया हमने एकदम हेल्थ कॉन्शियस वाला। मस्टर्ड ऑयल उसके बाद आपको ये जो भी तवा है इसको थोड़ा बेली डांस करवाना है, तो अच्छी तरह पकाना है। इसका ये येलो येलो जो कलर है ना उसको वो थोड़ा फेड हो जाए। खत्म करना है, खत्म ही कर देना है, तेल ही खत्म कर देना है। इसका मर्डर कर देना है। मर्डर तो किसी और का करने का मन करता है। हम इतने पेंडिंग है, बर्तन धोने हैं, इतना बर्तन पड़े हुए हैं। ये क्या डाल रहे हो? मैदा, ये व्हाइट सॉस बनेगा ना हमारा। अच्छा मैदा डाल दिया। मैदा थोड़ा पकाएंगे हम। और गाइस पता नहीं मेरे को कौन से जमाने का चिली फ्लेक्स भी पड़ा है हमारे घर पे, ये एक ही इतना सारा पड़ा है हम पे। फिर उसके बाद हम डालेंगे इसमें दूध। सच में वैसे व्हाइट सॉस ऐसी बनती है? हाँ, और कैसे? तो मेयोनीज भी ऐसी बनती है? मेयोनीज मलाई से बनती है। मतलब वैसे दूध से ही बनती है? मलाई में एक उबला हुआ आलू डाल दें हम। देखो अब हम इसमें दूध डालेंगे।
मतलब जितनी गाढ़ी हमें वो बनाना है पास्ता का पास्ता। टेक्सचर उस हिसाब से डाल देना। अगर पास्ता तुम्हें गाढ़ा बनाना है तो गाढ़ा, क्योंकि ये दूध और मैदा ना थोड़ा भी गाढ़ा होएगा। अच्छा, और अब इसके बाद कुछ नहीं करना ना, फिर बस वो डाल देना पास्ता। ये डालना है, मसाले डालना हाँ हाँ, चिली फ्लेक्स डाल देंगे इसके बाद, है। ये लो। और इसके बाद सिर्फ पास्ता डलेगा। बड़ी जल्दी हो रही है क्या तुम्हें? गर्मी लग रही है ना। अब पता चल रहा है ना, गर्मी में काम करवाता है जब। अब इसके बाद पास्ता डाल देंगे। तू मेरे पे फोकस दे रहा है, इधर दे रहा है? मेरे को गर्मी बहुत लग रही है, तो अभी सारा फोकस मेरा खुद पे है कि यहाँ से बाहर निकलो। चलो अब इसके बाद फिर पास्ता डाल देंगे ना। चलो आपा। हाँ हाँ, आराम से ही रखो, ऐसे थोड़ी टूटेगा ऐसे। चलो मम्मी, मैंने पापा को दे दिया, अब मेरे को भी दे दो फटाफट। ये लो, नहीं, सबसे ज्यादा कौन सा खत्म? ये लो हाँ, ना। दीजिए सबसे ज्यादा। तो गाइस, ये रहा मेरा पास्ता, ये रहा पापा का पास्ता। क्या कह रहे हो आप? इसको हाफ करवा दे हाफ। हाँ, आप ज्यादा नहीं खाओगे? कोई नहीं, आपको खा लो, जितना खाना है मैं खा लूंगा अभी। जितना मैं कह रहा हूँ उतना। अरे तो मैं खा लूंगा, मेरा तो कुछ खत्म हो जाएगा मेरा तो। सबको मिल गया, ये मेरे को आधा दे देना। बाकी गाइस मैं टेस्ट करके बताता हूँ पास्ता कैसे लगे। मैंने क्या डाला, दूध डाला था? व्हाइट सॉस पास्ता दूध से ही बनता है, मेरे को भी आज ही पता चला। दूध बहुत ज्यादा है यार। मैं खा लूंगा, खा लो आप पहले जितना खाना आपको। ओए होए, मैं आ गया, उसको बंद करो। दूध नहीं डालना। कोई भी अगर नमकीन चीज बना रही हो ना, उसमें दूध डालना, तो दूध में नमक को डालना। मजा आ गया। कैसा लगा पापा आपको? बिल्कुल अच्छा नहीं। गजब बेइज्जती है। कैसा लगा मम्मी आपको? दूध में नमक जो डल गया, बिल्कुल अच्छा नहीं। मेरे को तो देखो अच्छा नहीं लगा, मतलब ये अच्छा नहीं लगा कि पापा ने बोला कि बिल्कुल अच्छा नहीं है। मेरे को तो अच्छा लगा। घर पे बैठे थे और किसी का सामान आया। पापा पूछ तो लो किसका सामान आया है? सूट आया किसी के? क्या लगता है कौन सूट देखते रहते? पापा के सामने आ गए सूट, आज आप पकड़े गए। किसके आएंगे तो? आपकी दो आएंगे। एक ही सूट मंगवाया था। नाइस। दो किसके आएंगे? सो यो गाइस, बाकी यही था इस व्लॉग में। तो मेरे को यही बताना था, अभी मेरा गोप्रो गया हुआ और बहुत ज़्यादा ही बुरा लग रहा है। 15 से 20 दिन लगेंगे उसको वापस आने में। तो वही है, जब तक वो नहीं आएगा मेरे को अपने फ़ोन से व्लॉग बनाने पड़ेंगे। तो फ़ोन में इतना वाइड एंगल होगा नहीं, तो जैसा भी होगा मैनेज कर लेना। बाकी मैं भी कोशिश करूँगा कि कंसिस्टेंट रहूँ व्लॉगिंग में, क्योंकि गोप्रो से थोड़ा व्लॉग करना आसान था, इससे थोड़ा मुश्किल। बट यार कोई नहीं, आप लोगों के लिए करूँगा। बाकी गाइज आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया हो। वैसे तो गाइज गोप्रो को अभी 15 से 20 दिन लगेंगे, बट सब आप विश करो कि फटाफट आ जाए, तो क्या पता फटाफट आ जाए। तो बाय बाय। महादेव महाकाल के सहारे होंगे सबके बार न्यारे। एहसान नहीं कर रहा कोई हम पे, जो कर रहा खुद कर रहा मैं अपने दम पे। आड़ा टेढ़ा लेबल नहीं दे रहा मुझे फंड, मुंह मत लग झूठे कर दूंगा झंड। ज्वाला हूँ मैं हूँ प्रचंड, नकली है तू फितरत पाखंड तेरी। ये फितरत पाखंड तेरी, ये फितरत पाखंड तेरी। हाँ फितरत पाखंड तेरी बेटा, हाँ फितरत पाखंड तेरी। इतनी ठंड में उत्तराखंड में पूरा बंड में